أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع حياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. اور انسانوں کا حال یہ ہے کہ جب ان کو پہنچے کسی قسم کی تکلیف کے بعد آرام, ہم ان کو تکلیف کے بعد رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں, تو اتنی دیر میں ہماری نشانیوں کے بارے میں چارباری شروع کر دیتے ہیں. کہہ دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ اس سے بھی جلدی کوئی چال چل سکتا ہے, یقیناً اللہ تعالیٰ یقیناً ہمارے فرشتے تمہاری چال بازیوں کو لکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہی تو ہے جو تمہیں خشکی میں بھی اور سمندر میں بھی سفر کراتا ہے, یہاں تک کہ جب تم کشتیوں میں سوار ہوتے ہو اور یہ کشتیاں لوگوں کو لے کر خوشگوار ہوا کے ساتھ پانی پر چلتی ہے اور لوگ اس بات پر مگن ہوتے ہیں, تو اچانک ان کے پاس ایک تیز آندھی آتی ہے اور ہر طرف سے ان پر موجیں اٹھتی ہیں اور یہ سمجھ لیتے ہیں کہ وہ ہر طرف سے گھر گئے. اس وقت وہ خلوص کے ساتھ صرف اللہ تعالیٰ کو اعتقاد کر کے صرف اسی کو پکارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ, اگر تو نے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی, ہم ضرور بھی ضرور شکر گزار بندوں میں شامل ہو جائیں گے. سورہ یونس کی آیت نمبر 21-22-23 تین آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. ان آیات کا پس منظر یہ ہے کہ ایک مرتبہ مکہ کے کفار پر قحط ساری نازل ہوئی, بارش بند ہو گئی, فاقہ کشی ہونے لگی, تو ان کفار مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر عرض کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہماری قحط ساری کو دور کر دے اور ہماری ان پریشانیوں کو نجات دے دے, پریشانیوں کو دور کر دے اور ہم کو ان پریشانیوں سے نجات دے دے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رحمت کے پیکر تھے, رحمت مجسم تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعائے خیر کی, تو اللہ تعالیٰ نے اس قحط ساری کو دور کر دیا. اور ان لوگوں نے یہ کہا کہ اگر ہم اس مصیبت سے نجات پا گئے تو ہم پھر ایمان والے ہو جائیں گے, مسلمان بن جائیں گے. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکت سے ان کی مصیبتوں کو دور کر دیا, تو پھر وہ لوگ اپنی اصلی حالت پر ہو گئے, اپنی فطرت پر پھر وہ لوگ جو ہے آ گئے اور وہ لوگ بدل گئے. اللہ تعالیٰ نے اسی کو عرض کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی مصیبت کے بعد جب ان لوگوں کو رحمت سے نوازتے ہیں, مصیبت کو دور کر دیتے ہیں, تو وہ لوگ اپنی اصلی حالت پر پھر بدل جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرنے لگتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تم کو بحری سفر کراتا ہے اور بری سفر کراتا ہے, یعنی خشکی کا بھی سفر کراتا ہے اور سمندر کا بھی سفر کراتا ہے. تم کشتیوں میں بیٹھ کر, جہازوں میں بیٹھ کر سفر کرتے ہو, اللہ تعالیٰ ہی ہواؤں کو بھیجتا ہے جو تمہاری کشتیوں کو اور تمہارے جہازوں کو ہوا لے کر کے
समंदर की तह पर चलती है वो कश्तियां, वो जहाज चलते हैं, और उसके बाद चलते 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 अचानक आंधी आ जाती है, और उस आंधी की वजह से चारों तरफ से वो जहाज वो कश्तियां घिर जाती हैं। तो उस वक्त जो है जब चारों तरफ मौत ही मौत नजर आने लगती है, तो इखलास के साथ, निहायत ही दिल की गहराई के साथ, एतकाद के साथ वो अल्लाह ताला को ही पुकारते हैं, और पुकार करके कहते हैं, अल्लाह अगर तूने हमें इन मुसीबतों से निजात दे दी तो हम फिर तुम्हारे शुक्रगुजार बंदों में बन जाएंगे, नाफरमानी से रुक जाएंगे, तुम्हारे रसूल की बात मानेंगे, तुम्हारे रसूल की इताअत करेंगे। लेकिन जब अल्लाह ताला उनको उन मुसीबतों से, उन हालात से जब निजात दे देते हैं, तो फिर अपनी असली हालत पर वो लोग आ जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि देखो तुम्हारी इन हरकतों को हमारे फरिश्ते लिख रहे हैं। हर इंसान के साथ दो फरिश्ते मुतय्यर हैं, जिसको कुरान करीम ने किरामन कातिबीन कहा है। वो फरिश्ते इंसान के हर हर अमल को, हर हर हरकत को, अच्छा हो बुरा हो, वो फरिश्ते लिखते हैं। एक फरिश्ता दाहिनी तरफ रहता, एक फरिश्ता बाईं तरफ रहता। दाहिनी तरफ का फरिश्ता अमीर रहता है और बाईं तरफ का फरिश्ता मामूर रहता है। जब इंसान कोई नेक काम करता है तो दाहिनी तरफ का फरिश्ता उसको फौरन लिख लेता है, लेकिन अगर इंसान कोई बुराई करता है तो दाहिनी तरफ का फरिश्ता उनसे कहता है कि अभी छोड़े रखो, इनको मोहलत दो, इनको मौका दो, शायद तौबा कर ले। जब वो गुनाहों से बाज नहीं आता तो फिर दाहिनी तरफ का फरिश्ता बाईं तरफ के फरिश्ते को कहता है कि अब इसके गुनाह को लिख लो। लेकिन अल्लाह ताला का देखिए फजल कि नेकी अगर कोई आदमी करता है तो उसकी नेकियों का बदला 10 गुना लिखा जाता है, लेकिन अगर कोई बुराई करता है तो बुराई का बदला सिर्फ 1 बुराई ही लिखी जाती है। और ये फरिश्तों की ड्यूटी जो है तब्दील होती रहती है। फजर का फरिश्ता जो अब जो असर का फरिश्ता कल आया था, अब वो फजर के वक्त तब्दील हो जाएगा, ये फरिश्ते चले जाएंगे। उसके बाद फिर असर के वक्त जो अब जो आएगा वो असर के वक्त जो है चला जाएगा। तो इंसान के ये जो फरिश्ते हैं, अल्लाह ताला फरमा रहे कि हमारे फरिश्ते तुम्हारी हर हर हरकत को, चाहे वो नेकी का हो चाहे बदी का हो, ये फरिश्ते लिख रहे हैं। कयामत के दिन तुम जब अल्लाह के दरबार में हाजिर किए जाओगे तो ये फरिश्ते दफ्तर लेकर के हाजिर होंगे, तुम्हारे नामे आमाल तुम्हारे सामने ये फरिश्ते हाजिर कर देंगे। देखो तुमने दुनिया के अंदर फलां जगह तुमने ये काम किया था, फलां जगह तुमने ये बुराई की थी, हजारी मस्जिद में बैठ करके तुमने अल्लाह का जो है तस्किरा सुना था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सुना था, तफसीर जो तुमने सुनी थी और दीन की बात सुनी थी। तो ये फरिश्ते हर हर हरकत को, हम यहाँ बैठ करके बात कर रहे हैं, आप सुन रहे हैं, हमारी हर हर चीज़ को वो फरिश्ते नोट कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला काफिरों को वार्निंग दे रहे हैं कि देखो तुम आज़ाद नहीं हो, तुम ये समझो कि हम आज़ाद हैं, हमको देखने वाला नहीं, अल्लाह तो देख रहा। लेकिन अल्लाह ताला का एक ज़ाबता है कि क़यामत के दिन कोई बहानेबाजी ना करे, हमने ये काम नहीं किया, कोई बहानेबाजी ना करे। तो अल्लाह ताला ने दो फरिश्तों को मुतय्यन कर दिया है, वो दोनों फरिश्ते लिख रहे हैं, और उसके बाद जो काम करे, फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम चाहे कुछ भी कर लो, चाहे तुम अच्छाई करो बुराई करो, ईमान लाओ ना लाओ, तुम्हारी मर्जी है, लेकिन तुम्हारी हरकतों के फरिश्ते लिख रहे हैं। फनुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, और तुमको अल्लाह के मर्जीउकुम, तुमको अल्लाह की तरफ लौट करके जाना है, और अल्लाह की तरफ ही लौट कर जा करके तुमको हिसाब किताब देना है। और ये फरिश्ते तुम्हारे नाम आमाल की खबर देंगे, जो कुछ तुम दुनिया में तुम्हारी हरकतों के बारे में, तुम्हारी नेकियों के बारे में, तुम्हारी बुराइयों के बारे में, ये फरिश्ते अल्लाह के यहाँ जा करके गवाही देंगे, तुम्हारे नाम आमाल को अल्लाह के सामने पेश करेंगे। जब तुम इनकार कर नहीं सकते, और वहाँ ये गवाही सिर्फ नहीं होगी, सिर्फ ये फरिश्तों की लिखी हुई शहादतें नहीं होंगी, बल्कि खुद हमारी जबान भी गवाही देगी, हमारे हाथ भी गवाही देंगे, हमारे पैर भी गवाही देंगे। 8 किस्म के गवाह होंगे, जिसको मैंने एक जुमे में बयान किया था कि कयामत के दिन सिर्फ ये फरिश्तों की गवाही नहीं होगी, इन गवाहियों को भी ये कुफार लोग इनकार कर देंगे कि फरिश्तों ने गलत लिख दिया है।
तो अल्लाह ताला के दरबार में 8 किस्म की गवाहियां होंगी। जिस जमीन पर आदमी ने नेक काम किया बुरा काम किया वो जमीन उसके हक में या उसके खिलाफ गवाही देगी। इसी तरीके से हाथ भी गवाही देंगे, जबान भी गवाही देगी, पैर भी गवाही देंगे, हर चीज वहां गवाही देगी। तो इंसान को आजाद नहीं समझना चाहिए कि जो आदमी, अब ये जमाना तो ऐसा जमाना है कि जिसको समझना, दीन की बात समझना बहुत आसान हो गया। देखिए आजकल खुफिया तौर पर बहुत सारे कैमरे रिश्वत लेते हुए देख, आप कभी देखते रहते हैं कि यूट्यूब पर व्हाट्सएप पर कि रिश्वत लेते हुए कैमरे खुफिया तौर पर नसब कर देते हैं। वो खुफिया कैमरे रिश्वत लेते हुए देते हुए बात करते हुए सुनते हुए वो खुफिया कैमरे क्या करते हैं, उनकी हर हरकत को महफूज करते रहते हैं। इसी तरीके से हर इंसान के साथ खुफिया कैमरे लगे हुए हैं। अभी देखिए सामने कैमरा लगा हुआ है, हम बैठे हुए हैं उसके अंदर हम नजर आ रहे हैं। तो ये दुनिया के कैमरे हैं, इसके अंदर गलती भी हो सकती है, भूल भी हो सकती है, कुछ गलत रिकॉर्ड भी हो सकता है, लेकिन अल्लाह के जो कैमरे नसब हैं उन कैमरों के अंदर कोई गलती नहीं हो सकती है, क्योंकि अल्लाह ताला का वो बनाया हुआ है, अल्लाह ताला ने उन कैमरों को नसब किया है। तो दुनिया के अंदर जब ये कैमरे हमारी हरकतों को महफूज कर रहे हैं तो अल्लाह ताला ने भी बहुत सारे कैमरे हमारे लिए महफूज कर दिए हैं। वो जमीन जिस जगह हमने नेकी की, हमने यहाँ अभी हजारी में नमाज पढ़ी, ये हजारी मस्जिद की जगह कयामत के दिन गवाही देगी, ये भी एक कैमरा है। इसी तरीके से कोई बुराई अगर किसी ने की तो जिस जगह पर बुराई की वो जगह उनके खिलाफ गवाही देगी, वो भी एक कैमरा है। ये हाथ हमारा कैमरा है, ये पैर हमारे कैमरे हैं, ये सारे आजा इंसान के गवाही देंगे कयामत के दिन, अल्लाह ताला इसने ये अच्छा काम किया था, इसने ये बुरा काम किया था, जबान से इसने बुरी बात निकाली थी, जबान से इसने अच्छी बात निकाली थी। तो अल्लाह ताला ने इंसानों को आज़ाद नहीं किया है बल्कि उसको मुकय्यद कर रखा है। लेकिन आज़ाद इंसान जब अल्लाह और उसके रसूल से बगावत करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को छोड़ता है, वो अपने आप को आज़ाद समझता है। लेकिन मुसलमान आज़ाद नहीं है, मुसलमान 24 घंटे शरीयत का पाबंद है, अल्लाह और उसके रसूल का पाबंद है, और मुसलमान एहतियात के साथ ज़िंदगी गुजारता है। इस गए गुजरे दौर में भी दूसरी कौमों से मुसलमान कौम बेहतर है, हर एतबार से बेहतर है, अमल के एतबार से, मामलात के एतबार से, हर एतबार से बेहतर है। सब के बारे में नहीं कह रहा हूँ, कुछ ऐसे भी हैं जो कुफार से भी बदतर अमल कर रहे हैं, ऐसे भी हैं, लेकिन अक्सरियत को देखा जाए तो मुसलमान कौम सब बेहतर है दूसरी कौमों से, हर एतबार से। काफिर लोगों को देखिए, अपनी माओ के लिए कितनी मेहनत से माओ अपने बच्चों को पालती है, शादी हो गई, बड़ी बिल्डिंग बनी, उस बड़ी बिल्डिंग के बाद में झोपड़ी बन गई, वो उसकी उस झोपड़ी के अंदर माँ को रखता है वो कमबख्त। मैं एक मरतबा गया था एक टीचर के पास जो हमारे कॉलेज में पढ़ाता था, तो उसकी बड़ी बिल्डिंग बनी है और बिल्डिंग के बाद में उसने एक झोपड़ी बना रखी है। तो मैंने उनसे पूछा कि झोपड़ी क्यों तो आपने बना रखी है, तो हमारी मम्मी उसमें रहती है, उसकी मम्मी उसमें रहती है। किस कदर शर्म की बात है, खुद तो कमबख्त ऐशो आराम से रहता है, बिल्डिंग में रहता और अच्छे मकान में रहता है, और माँ के लिए झोपड़ी उसने बना रखी है। लेकिन मुसलमान ऐसा नहीं करता, ऐसे हैं मुसलमान लेकिन अक्सरियत मुसलमानों की ऐसी नहीं है, वो माँ को भी साथ में रखता है, खिलाता है, पिलाता है, उसकी दवा दारू का जो है ख्याल रखता है, खाने पीने का ख्याल रख। मुसलमान तो मेरी नज़र में कोई ऐसा नहीं आया, खुद तो उसकी औलाद बेहतर मकान में रहे, ऐशो आराम से रहे, माँ के लिए झोपड़ी बना दिया, मैंने तो ऐसा नहीं देखा, लेकिन काफिर के पास मैंने ऐसा देखा। तो मुसलमान कौम इस गए गुजरे दौर में भी, जबकि आज़ादी का, आवारगी का और हर किस्म की जो है आज़ाद जिस आज़ादी का दौर है, इस दौर में भी मुसलमान अपने आप को कैद समझता है। किसका कैदी समझता है, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों का कैदी समझता है। अल्लाह से दुआ, अल्लाह हम सब सुनने ज़्यादा मन की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा।